फ्रेंड्स, दिस इज लकी फ्रॉम maxp.com। फ्रेंड्स, क्या आपके Samsung Galaxy M54 की मेन फ्लेक्स केबल डैमेज हो गई है? Worried of high repair cost of your smartphone? Don't worry, you can now buy high quality replacement main flex cable for your original Samsung Galaxy M54 at a very affordable price from maxp.com and can fix your phone yourself at home or get it repaired by any professional very easily। जी हाँ दोस्तों, आप हमारी वेबसाइट maxp.com से अपने Samsung Galaxy M54 की नई मेन फ्लेक्स केबल खरीद के अब बहुत ही कम दामों में अपने फोन को सही कर सकते हैं। This main flex cable is a 100% genuine quality product which works similar to your original product with a perfect fit for Samsung Galaxy M54। इस main flex cable को पहले हमारी क्वालिटी टीम द्वारा चेक और इंस्पेक्ट किया जाता है और क्वालिटी एश्योर होने के बाद ये main flex cable आपको भेजी जाती है। साथ ही साथ Samsung Galaxy M54 की main flex cable Maxp Trust Replacement वारंटी के साथ आती है, जिससे आप श्योर हो सकते हैं कि प्रोडक्ट खरीदने के बाद आपको कोई भी परेशानी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, maxp.com पर ऑर्डर करना बहुत ही इजी और सिंपल है। हमारी वेबसाइट maxp.com पर अपने प्रोडक्ट को सर्च करें और प्रोडक्ट पेज पर जाकर बाय नाउ पर क्लिक करें। अपना नाम, मोबाइल एड्रेस फिल करें और ऑर्डर पर क्लिक करें। ऑर्डर क्लिक करने के बाद आप हमारे सुपर सिक्योर पेमेंट पेज पर आ जाएंगे, जहां आप ऑलमोस्ट हर तरह से पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि यूपीआई, नेट बैंकिंग, क्रेडिट और डेबिट कार्ड्स, वॉलेट्स एक्सेट्रा। वंस योर पेमेंट इज डन एंड योर ऑर्डर इज प्रोसेस्ड, इट विल बी सेफली पैक्ड एंड डिस्पैच्ड विद इन 1 or 2 days। और हाँ गाइस, शिपिंग बिल्कुल फ्री है, सो यू जस्ट हैव टू पे फॉर द प्रोडक्ट एंड नथिंग एल्स। आपके ऑर्डर की सारी अपडेट्स और ट्रैकिंग डिटेल्स रेगुलरली आपको आपके ईमेल और फोन पर भेजी जाएगी, जिससे आप अपने ऑर्डर का स्टेटस जान सकते हैं। maxp.com पिछले 6 सालों में अपने हजारों हैप्पी कस्टमर्स को फोन पार्ट्स डिलीवर कर चुका है और ये गिनती डेली बढ़ रही है। सो वेट मत करिए, अभी ऑर्डर करें और चल रहे स्पेशल कैशबैक एंड हैवी डिस्काउंट्स का फायदा उठा के अपने फोन में लगवाएं बेहतर क्वालिटी पार्ट्स, वो भी कम दामों में।